Good morning, everyone. Am I audible? Okay. So let us start with today's class. In the last lecture, we have started with parametric functions, right? We were doing exercise 1.4, and I think question number 1, 2, 3. I have asked you to do the remaining sums, right? So have you all tried all the sums? जो भी मैंने छोड़ दिए थे. Question number 1 में कोई doubt है? Let's go one by one. Any doubt in question number 1? Those who have solved, they can answer me. Sixth one. In question number 1. Okay. Any other question in question number 1? Okay. ऐसे वो भी easy है, but maybe आपको वो एक्सप्रेशन देख के जरा डर लग रहा होगा. अदरवाइज इट इज वेरी सिंपल. ओके. सो आज थोड़ा मेरा वॉइस ठीक नहीं है, थोड़ा बैर कर लेना, ठीक है. एक्सरसाइज 1.4, क्वेश्चन नंबर 1, 6. फाइंड dy/dx इफ x इज दिस, y इज दिस. So consider one by one. Consider x is equal to t plus 1/t^a. Now students, tell me, ये किस टाइप का क्वेश्चन है? Yes. डेफिनेटली हम जब इसको डिफरेंशिएशन करेंगे चेन रूल लगेगा, बट देन विच फॉर्मूला आई विल अप्लाई एट द फर्स्ट स्टेप. कम ऑन, टेल मी. रिप्लाई इन एवरीवन. करेक्ट. It is x raised to n, because with respect to t we are differentiating. Matlab t is a variable na, so there is variable to the power a number, right? So we can apply x raised to n formula here. So dx/dt will be equal to a into t plus 1/t raised to a minus 1 into derivative of something. Something मतलब जो अंदर है.
ठीक है, एंड आई थिंक नाउ उसका डेरिवेटिव इजी है, वी कैन डू दैट. सो इट विल बी ए टी प्लस वन बाई टी रेज टू ए माइनस वन इन टू टी का डेरिवेटिव वन. वॉट इज द डेरिवेटिव ऑफ वन बाई टी? तो हम लोगों ने वन अपॉन एक्स रेज टू एन का डेरिवेटिव सीखा है ना. वन अपॉन एक्स रेज टू एन का डेरिवेटिव होता है माइनस एन अपॉन एक्स रेज टू एन प्लस वन. तो टी रेज टू वन है तो वो हो जाएगा माइनस वन, तो ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, माइनस वन अपॉन टी रेज टू टू. आई थिंक इसके आगे अभी कुछ सॉल्व कर नहीं सकते हम. सो दिस इज आवर डी एक्स बाई डी टी. ठीक है, नाउ वी विल कंसीडर द सेकेंड पार्ट. सो कंसीडर वाई इज इक्वल टू, वो दिया हुआ है ए टू द पावर ऑफ टी प्लस वन टी. नाउ हियर विच फॉर्मूला विल यू अप्लाई? ए रेज टू एक्स, राइट? So, differentiating with respect to x, dy by dt, iska derivative a raise to t plus 1 by t into log a into derivative of with respect to t, t plus 1 by t. वही होगा जो पहले क्वेश्चन में हुआ, a raise to t plus 1 by t log a 1 minus 1 by t square, calling this as number 2. And now I think आगे का पार्ट आप खुद से कर सकते हो. So please complete this. Complete this, come on fast. Yes, completed. ज़्यादा कुछ कैंसिल नहीं, देखो ये वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा. आई डोंट थिंक सो एनीथिंग एल्स विल बी कैंसल्ड.
So rest all will be as it is. So now, therefore, dy by dx we know is dy by dt upon dx by dt. So we will just substitute. Only these two terms getting cancelled. Rest all will be as it is. Everyone got it? So I don't know if me kya doubt tha. It was a simple question. Okay, so this is question number one, doubt. One of the student is asking the y part of question number five. So you can just simply differentiate this, na? B is a constant, that is common. Theta ka derivative 1 and sine theta ka derivative cos. What is the confusion in the y part of this question? Yes, I think. It's clear now? Okay. So, yeah, done. Question number one. Any doubt in question number two now? I know only those can ask me question who have solved it. And the way the questions are coming, I feel not all the students have solved. Sir, question number six, answer is in terms of x and y. As you're talking about this first ka sixth. No problem. SAC, it is not proved that question, first of all. Right? So even if you stop at that point, which I have solved, it's absolutely right. But now, as you are saying, you would have checked the answers at back and they are in terms of x and y. So yeah, definitely you can write that also. To usko likhne ke liye thoda question ka jo x aur y hai uska help lena hoga. To kya help lenge, dekho yahan par. Abhi apne ko malum hai x equal to t plus 1t raised to a hota hai, ठीक है, और y equal to a raised to t plus 1t होता है, isn't it? तो अपने को इन दोनों का use करके इसके अंदर किसको replace कर सकते हैं वो देखना है. तो I think first equation का अगर मैं use करूं तो मैं changes कर सकता हूं इसके अंदर. a raised to t plus 1t है ना, तो a raised to t plus 1t की जगह मैं y लिख सकता हूं. पहली बात ये y हो गया, राइट? तो ये y log a हो जाएगा. एंड देन इन द डिनोमिनेटर क्वेश्चन में है t plus 1t raised to a ना, तो यहां पर क्या करते हैं, ये पावर जो माइनस वन है उसको अलग कर देते हैं. तो इतने वाले को हम x भी लिख सकते हैं फिर, राइट? देखो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से हियर, आई विल डू इट नाउ.
Numerator, I'm not changing anything, keeping everything as it is. A t plus 1t है, t plus 1t raise to a into t plus 1t raise to minus 1. Have you all understood this part first? ठीक है, सेपरेट किया. एंड नाउ यू कैन सी दैट ये वाला भी क्वेश्चन में था हमारे. ये वाई है और ये एक्स है. इन दोनों को वाई और एक्स से रिप्लेस किया और बाकी सब में तो कुछ नहीं, इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं. सो दिस इज लाइक वाई लॉग ए अपॉन ए एक्स. क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो मिलेगा टी स्क्वायर प्लस वन अपॉन टी रेस टू माइनस वन. अभी रेस टू माइनस वन है तो अगर मैं इसको ऊपर लेकर गया एज इट इज हाँ, रेसिप्रोकल नहीं अंदर का, क्योंकि रेस टू माइनस वन है तो ऑटोमेटिकली वो ऊपर जाके रेस टू प्लस वन हो जाएगा ना. ठीक है, तो ये हो जाएगा y log a, ऊपर गया मतलब वो t square plus 1 upon t आएगा, वो upon t को नीचे लिखा तो ये हो जाएगा a x t. तो ये आपका शायद आंसर पीछे रहेगा. करेक्ट, जस्ट सॉल्व दिस पार्ट नाउ बच्चों. Okay. Now, let's go ahead. Tell me what doubt you have in question number 2. Two ka fourth. Okay, this is very simple question. I don't know why it is a doubt. See, I will directly differentiate it orally. If I differentiate x with respect to t, it will be 2 common cos t derivative minus sin t. So, pehla term aaya rahega minus 2 sin t. This is cos 2t. Uska derivative hoga minus sin 2t into 2 because 2t ka bhi derivative hoga. ठीक है. फिर similarly, y को भी वैसे ही करेंगे. और इसको ज़्यादा सॉल्व नहीं करने का इस क्वेश्चन में, जब हमको टी का वैल्यू दिया रहता है तो डायरेक्टली भी डी वाई बाई एक्स करने का, डिवाइड करने का और फिर वैल्यू सब्स्टिट्यूट करने का. यस, what answer you have got, those who have tried? This is very simple. I think that is why I'm not solving it. Cos t ka derivative minus sin t, cos 2t ka minus sin 2t into 2, sin t ka derivative cos t, sin 2t ka derivative cos 2t into 2. सॉल्व करोगे, सब्सिट्यूट करोगे, विल गेट द आंसर. टी की जगह पाई बाई फोर पुट करना है. फिफ्थ प्रॉब्लम ऑल्सो,
तो डेरिवेटिव करो, टी का डेरिवेटिव वन, टू कॉन्स्टेंट बाहर, साइन पाई टी का डेरिवेटिव कॉस पाई टी, इंटू पाई टी का डेरिवेटिव पाई, फिनिश्ड। वाई में थ्री टी का डेरिवेटिव थ्री, कॉस पाई टी का डेरिवेटिव माइनस साइन पाई टी, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, साइन पाई टी इंटू पाई टी का डेरिवेटिव पाई, हाँ। सो ये भी सॉल्व हो जाएगा, फिर डिवाइड कर देंगे, डीवाई बाई डी एक्स में टी के जगह फिर वन बाई टू पुट करोगे, सॉल्व करोगे, आपको आंसर आ जाएगा। ओके चलो ठीक। अच्छा लेट मी नो सिंसियरली, हाउ मेनी ऑफ यू हैव ट्राइड ऑल द सम्स, ऑल द सम्स, हाँ, वॉट एवर वॉज होमवर्क यू ट्राइड ऑल द सम्स, वन टू थ्री, हाउ मेनी ऑफ यू? Yes, I can see, out of 70 plus students, 75, four students have done that. तो उनके भरोसे बाकी लोग भी उनके डाउट को अपना डाउट बना के समझ रहे हैं। इट इज गोइंग टू बी वेरी डिफिकल्ट फॉर ऑल ऑफ यू इन द फ्यूचर चैप्टर्स, यू विल नॉट एट ऑल अंडरस्टैंड एंड मैथ्स टू विल बी जीरो फॉर यू देन। माइंड माई वर्ड्स, हाँ, बहुत प्रॉब्लम होने वाला है आप लोग को। चलो सो आई थिंक मैंने यहाँ पर आप लोगों को फर्स्ट एंड सेकेंड क्वेश्चन कराया था और बाकी के सम आपको बोला था ट्राई करने को। सो यस, आप लोग ने ट्राई किया, थर्ड आया क्या आपको? ओके, आई थिंक कुछ लोगों को आया है, कुछ लोगों को नहीं आया है, नो प्रॉब्लम, आई विल सॉल्व दैट। So now we are doing question number 3, third one, right? Just a minute, I'll share the screen again. Yeah, so x is equal to t plus 1 by t,
टी प्लस वन अपॉन टी माइनस वन वाई इज इक्वल टू वन माइनस टी अपॉन वन प्लस टी. दिस इज गिवेन. वी हैव टू प्रूव दैट वाई स्क्वायर माइनस डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू जीरो. ओके, नाउ लेट्स सी. सो लास्ट टाइम एज डिस्कस्ड इन दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन दैट इफ आई गो विथ नॉर्मल मेथड दैट डिफरेंशिएट एक्स विथ रिस्पेक्ट टू टी वाई विथ रिस्पेक्ट टू टी, नॉर्मली वी गेट डी वाई बाई डी एक्स इन टर्म्स ऑफ टी ओनली. बट हियर एज यू कैन सी इफ यू ट्रांसफर दिस हियर, सो इट इज एक्चुअली डी वाई बाई डी एक्स इज वाई स्क्वायर. सो इट इज कमिंग आउट टू बी इन द टर्म्स ऑफ एक्स एंड वाई ओनली, राइट? वेयर इट इज प्लस बच्चों, वाई स्क्वायर प्लस है क्या? वाई स्क्वायर प्लस, या सॉरी यार, फाइन, ओके. हाँ, तो अभी हमको ऐसा कुछ करना होता है एक्स और वाई के अंदर सो दैट ये जो टी है पैरामीटर वही निकल जाए. तो व्हाट डू यू थिंक, क्या कर सकते हैं हम लोग? किसी को क्लिक हुआ था क्या ये? बहुत ही सिंपल है बच्चों, अगर आप इन दोनों को अच्छे से ऑब्जर्व करो तो. या तो आप एक्स को कंसीडर करो या वाई को. सपोज मैंने एक्स को कंसीडर किया, एक्स इज टी प्लस वन अपॉन टी माइनस वन. ठीक है, अगर मैं देखो इस टर्म को तो ये इसका एग्जैक्टली रेसिप्रोकल लगता है, जस्ट ये टर्म इससे उल्टा है. तो लेट अस ट्राई टू सॉल्व लाइक दिस. दिस एक्सप्रेशन कैन बी रिटन एज वन अपॉन टी माइनस वन अपॉन टी प्लस वन. एवरी वन एग्रीड दिस? ऐसा हम लिख सकते हैं ना बच्चों? ठीक है, फिर मैंने क्या किया, जो t माइनस वन था ना उसमें से माइनस कॉमन लिया. तो t माइनस वन में से अगर माइनस कॉमन लेंगे तो वो वन माइनस टी हो जाएगा, और डिनोमिनेटर तो एज इट इज है. सो नाउ इफ यू ऑब्जर्व, तो ये जो अभी हमको मिला है ना वन माइनस टी अपॉन टी प्लस वन, ये तो वाई है. वन प्लस टी टी प्लस वन में तो कोई टेंशन नहीं है. तो इसका मतलब ये हो गया वन अपॉन माइनस वाई इक्वल टू एक्स. वाई को इधर भेज दो, माइनस को उधर ही रहने दो. तो आपका ये सिंपल क्वेश्चन हो गया ना, एक्स वाई इक्वल टू वन, सॉरी माइनस वन. तो अब इसको आप नॉर्मल वे से सॉल्व कर सकते हो, इम्प्लिसिट टाइप का फंक्शन हो गया ये. सो डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, इट इज टी माइनस वन अपॉन टी प्लस वन इन द क्वेश्चन. देखता हूं मैं, टी माइनस वन ही है. पता नहीं, मैं मोबाइल का टेक्स्ट बुक में अलग दिख रहा है मुझे, और लैपटॉप के टेक्स्ट बुक में आप जो बोल रहे हो वही है. नो प्रॉब्लम, आई विल जस्ट चेंज इट. तो वो माइनस कॉमन लेने की जरूरत नहीं होगी फिर, राइट? ये वाला स्टेप नहीं होगा, ये डायरेक्टली वन अपॉन एक्स आ जाएगा, वन अपॉन वाई आएगा. सो नाउ यू डिफरेंशिएट.
एक्स कॉमन, वाई का डेरिवेटिव, वाई कॉमन, एक्स का डेरिवेटिव, वन का डेरिवेटिव जीरो। सो एक्स डी वाई बाय डी एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू जीरो, बट स्टिल वी हैव नॉट गॉट द आंसर। सो स्टूडेंट्स, कैन वी रिप्लेस एक्स बाय वन बाय वाई? कम ऑन। सो फ्रॉम वन, बिकॉज वी डोंट वांट एक्स ना, सो दैट इज वाई। सो फ्रॉम वन एक्स इज वन बाय वाई, डी वाई बाय डी एक्स, इस वाई को इधर भेज दिया, माइनस वाई, ये वाई उस साइड जाएगा तो मल्टीप्लाई करेगा, तो यू गॉट माइनस वाई स्क्वायर, और यू टेक इट टू दिस साइड, सो इट्स लाइक दिस, एंड हेंस द प्रूफ, राइट स्टूडेंट्स? Please complete this. Write it fast, students. Okay. Now after this fourth question, have you got that? Fourth one. उसका मैंने हिंट तो दिया था आपको, साइन और कॉस वाला था वो। फोर्थ वन, फिफ्थ वन, ये दोनों होने चाहिए था आपको, ठीक है? चलो, आई थिंक आप लोग ने सबने किया नहीं है, तो फोर्थ फिफ्थ तो आप साइन में साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर लेकर आना है, फिर दोनों को वन प्रूफ करना है, वो हो जाएगा, ठीक है? तो हम बाकी के अभी थोड़े क्वेश्चंस ट्राई करते हैं। Let us start with sixth question now. Sixth one. Please check my question. Mera question wrong likh deta hu main. Given x is equal to
log of 1 plus d square, y equal to 1 minus tan inverse t. To prove that dy by dx root of e raised to e raised to x minus 1 upon 2. Please check if the question is correct. Okay. Now, in this question, if you look at x, then it is terms of log x, log of something. And if you look at y, it is tan inverse t something. Now, you cannot have a relation between log function and a trigonometric functions, right? So, this question, we will solve the way we used to solve. But later on, jo t mein aayega, usko humko kuch convert karna padega. Theek hai? So, let's start. Consider x log of 1 plus t square, differentiating with respect to t. So dx by dt, log something ka derivative 1 upon something into 1 plus t square ka derivative, 1 ka derivative 0, t square ka derivative 2t. So it means dx by dt is 2t upon 1 plus t square. Please write along with me. Have you all understood this? 2t upon 1 plus t square. Okay. Now similarly, now we will consider y. T minus tan inverse t. So differentiating with respect to x, sorry, with respect to t, we will get dy by dt equal to 1 minus t ka derivative 1, tan inverse ka 1 upon 1 plus tan t square hoga, right? Cross multiply. So 1 plus t square minus 1 upon 1 plus t square. 1 cancel. T square upon 1 plus t square. Ye aapka dy by dt. And now, from 1 and 2. Dy by dx is dy by dt upon dx by dt. ठीक है, तो dy by dt क्या आया था? 2t, ये अभी आया, t square upon 1 plus t square, और ये आया था 2t upon 1 plus t square. अपॉन 1 प्लस टी स्क्वायर दोनों से कैंसिल हो गया, बचा टी स्क्वायर अपॉन 2t, t और t भी कैंसिल हो गया, बचेगा t by 2. ये मुझे आया dy by dx. बट ये तो इन टर्म्स ऑफ t है, बट हमको जो प्रूफ करना है वो कुछ अपॉन 2 तो है, बट t के जगह ये है e रेस टू x है. अब यहाँ तो e तो कुछ है नहीं, तो एक्चुअली ये जो log वाला है उसमें e होता है, हमको मालूम है, उससे हम थोड़ा e निकालेंगे. कैसे? देखो, सो वी ऑल हैव x इज इक्वल टू log ऑफ 1 प्लस t स्क्वायर. वी नो दैट द बेस इज e हियर, सो इफ आई टेक log दैट साइड, e विल गो टू द पावर ऑफ दैट टर्म, सो इट विल बी e रेज टू x इक्वल टू 1 प्लस x स्क्वायर. ठीक है, और फिर इससे हम x सॉरी 1 प्लस t स्क्वायर, इसको सॉल्व करके हम टी निकालेंगे.
यस, लॉग वन प्लस टी स्क्वायर हो गया, और अब यहाँ से हम टी निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, वो माइनस वहाँ जाएगा पहले, तो ई रेज टू एक्स माइनस वन इज टी स्क्वायर, और फिर रूट लगाएंगे तो ये आपका टी हो गया, समझा ये वाला पार्ट, और फिर उसको हम डी उसमें सब्स्टिट्यूट कर देंगे तो हमको मिल जाएगा डी वाई बाय डी एक्स इक्वल टू टी इज रूट ऑफ ई रेज टू एक्स माइनस वन अपॉन टू, एंड दिस इज योर फाइनल आंसर। यस, एवरीवन अंडरस्टूड? ओके, डन। सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्लीट हो गया रहेगा आप लोग के मेरे साथ ही सॉल्व कर रहे हो तो। नाउ सिक्स इज डन, सेवेंथ भी वैसा ही करना पड़ेगा, क्योंकि सेवेंथ में भी अगर आप देखोगे तो उसमें भी साइन इनवर्स है और एक जगह ई रेस टू है, तो पहले अलग अलग डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, बाद में डिवाइड करके फिर कुछ रिलेशन एक्स और वाई का यूज करना पड़ेगा, ठीक है? तो सेवेंथ वन आप खुद से ट्राई करना बच्चों। एट्थ वन, एट भी वैसा ही दिख रहा है, कोई रिलेशन तो यूज होगा कि नहीं, क्या लगता है एट्थ वन में? चलो उसमें टैन थीटा भी पुट करके हम कर सकते हैं, एक्चुअली टी अपॉन टू टी अपॉन वन प्लस टी स्क्वायर भी है उसके अंदर। चलो ट्राई करते हैं हम लोग एट वन नाउ। एट वन चेक माई क्वेश्चन है बच्चों, गिवन एक्स इज इक्वल टू टू बी टी अपॉन वन प्लस टी स्क्वायर, वाई इज इक्वल टू ए इंटू वन माइनस टी स्क्वायर अपॉन वन प्लस टी स्क्वायर, एंड we have to prove that dy by dx, तो पहले आपको मैं दो मिनट देता हूँ इसके बारे में सोचो, फिर मैं आपको बताता हूँ, ठीक है? स्टार्ट डूइंग इट। टी की जगह टैन पुट करना है, वो सोच के आगे करो।
चलो बच्चों हो गया, गिवन यू इनफ टाइम नाउ. हाँ वो डी एक्स बाई डी वाई था, आई मेड अ चेंज इन दैट. It's very simple. You have to just put tan theta here. So your x will become what? B जो है उसको साइड में ले लो, बाकी हो जाएगा 2 tan theta upon 1 plus tan square theta. ठीक है, तो ये sin 2 theta हो जाएगा. This is your x, right? अब साइन मिल गया तो साइन तो हमको मालूम है साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर 1 होता है, तो b को उधर भेज दो. सो वी गॉट साइन 2 थीटा नंबर 1. नाउ सिमिलरली जो सेकेंड पार्ट y वाले को भी इसी तरीके से सॉल्व कर दो. कंसीडर y इज इक्वल टू a into 1 minus t square upon 1 plus t square. Put t equal to tan theta. तो फिर y क्या होगा, a into 1 minus tan square upon 1 plus tan square. तो ये हमको मालूम है ये cos 2 theta होता है, right? सो दिस इज वाई, ए को इस साइड भेज दिया. सो दिस इज कॉस्ट 2 थीटा. एंड नाउ फ्रॉम 1 एंड 2, फ्रॉम 1 एंड 2 हम यूज करेंगे साइन स्क्वायर 2 थीटा प्लस कॉस स्क्वायर 2 थीटा. स्क्वायर करके ऐड किया तो इधर भी होगा x by b the whole square plus y by a the whole square. So this is 1 equal to x square upon b square plus y square upon a square. And I think now we can differentiate with respect to x. 1 ka derivative 0, 1 by b square common, x square ka derivative 2x. 1 upon a square constant, y square का derivative 2y और y का derivative dy by dx. बस अब इसको solve कर लेना है, ठीक है. तो ये 2x by b square है, वो इस साइड आएगा minus 2x by b square. इधर बचा 2y by a square dy by dx, इसको इधर transfer कर दो, ए स्क्वायर अपॉन 2y हो जाएगा. तो 2 कैंसिल हो गया, तो यहां पर बचेगा माइनस ए स्क्वायर एक्स अपॉन बी स्क्वायर वाई. बट क्वेश्चन में हमको डी एक्स बाई डी वाई पूछा था, तो हम इनवर्स वाला थियरम यूज कर देंगे ना डी एक्स बाई डी वाई के लिए. सो देयरफॉर वी नो दैट डी एक्स बाई डी वाई इज 1 अपॉन डी वाई बाई डी एक्स. तो 1 अपॉन माइनस ए स्क्वायर एक्स अपॉन बी स्क्वायर वाई, तो ये हो जाएगा बी स्क्वायर एक्स माइनस ए स्क्वायर एक्स. ये आपका फाइनल आंसर, ठीक है. माइनस ऊपर लिखो, नीचे लिखो, बीच में लिखो, इट्स 1 एंड सेम थिंग. यस, आई होप दिस वाज क्वाइट इजी, यू ऑल वुड हैव गॉट दिस. Okay, so here we complete this question number 3. I hope everyone have understood this. Now let us see the last question of this exercise. अभी तक हमने क्या किया? Differentiate with respect to x किया, differentiate with respect to parameter t किया. But now you can see the question: differentiate x sin x with respect to tan x.
differentiate this function with respect to this function. Differentiate tan inverse something with respect to tan inverse something. So don't you think that it is like a differentiation of a function with respect to another function? Isn't it? Differentiation of a function with respect to another function. तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस बहुत ही सिंपल है, ठीक है? इट लुक्स वेरी डिफिकल्ट फ्रॉम हियर, बट बहुत ही ईजी ये सॉल्व हो जाएंगे बच्चों. देखो कैसे करेंगे इसको. अभी हम लोग एक स्टैंडर्ड फॉर प्रॉब्लम आप देख लो, फिर आपको सब समझ में आ जाएगा. जैसे फर्स्ट प्रॉब्लम है, क्वेश्चन में है डिफरेंशिएट फंक्शन एक्स साइन एक्स विथ रिस्पेक्ट टू टैन एक्स. सो वॉट वी शुड डू, ध्यान से देखो, कभी भी अगर फंक्शन को फंक्शन से डिफ्रेंशिएट करना है तो जो पहला वाला फंक्शन है फर्स्ट, उसको हम यू एज्यूम कर लेंगे, यू इक्वल टू एक्स साइन एक्स. अब आप ऐसा सोचोगे कि यू फंक्शन है इन टर्म्स ऑफ एक्स, तो एक्स पैरामीटर है, तो मैं क्या करूँगा, इसको डिफरेंशिएट करूंगा विथ रिस्पेक्ट टू एक्स और मैं डी यू बाई डी एक्स फाइंड आउट करूंगा. तो एक्स साइन एक्स मतलब ये यू वी हो जाएगा, ठीक है? यू वी मतलब एक्स कॉमन, डेरिवेटिव ऑफ साइन एक्स कॉस एक्स, फिर साइन एक्स कॉमन, डेरिवेटिव ऑफ एक्स वन हो गया. तो ये हो जाएगा एक्स कॉस एक्स प्लस साइन एक्स. सबको यहाँ तक समझ में आया? ठीक है. सिमिलरली आई विल अज्यूम द अनदर पार्ट एज वी, तो वो तो सिंपल टैन एक्स ही है. सो लेट वी इज इक्वल टू टैन एक्स, डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स. सो आई विल गेट डी वी बाई डी एक्स इक्वल टू टैन एक्स का डेरिवेटिव sec square x. दिस इज नंबर टू. अब मुझे बताओ बच्चों, मुझे करना था x sin x का डिफरेंशिएशन tan x से, मतलब डेरिवेटिव ऑफ x sin x विथ रिस्पेक्ट टू tan x. बट अब मैंने इसको u एज्यूम किया, इसको v, इसका मतलब अब मुझे क्या करना है, डिफरेंशिएट u विथ रिस्पेक्ट टू v, isn't it? समझ रहे हो क्या? सो जो मेरा रिक्वायर्ड आंसर है वो क्या है, एक्चुअली डेरिवेटिव ऑफ u विथ रिस्पेक्ट टू v है. बट अभी हमने देखा कि डेरिवेटिव u इज अ फंक्शन ऑफ x, v इज अ फंक्शन ऑफ x, तो ये तो पैरामेट्रिक हो गया. तो डी यू बाई डी वी क्या होगा, जैसे हम dy बाई डी एक्स करते थे, dy बाई डी टी अपॉन डी एक्स बाई डी टी, वैसे अब ये u इज अ फंक्शन ऑफ x, तो डी यू बाई डी एक्स अपॉन डी वी बाई डी एक्स आ जाएगा. सबको समझ में आ रहा है क्या? यस ये स्टेप. हाँ, अब हम पुट कर देंगे जो भी डी यू बाई डी एक्स और डी वी बाई डी एक्स आया है, तो डी यू बाई डी एक्स है एक्स कॉस एक्स प्लस साइन एक्स, एक्स कॉस एक्स प्लस साइन एक्स, और ये आया था सेक स्क्वायर एक्स. तो बस यही आपका आंसर है. दिस इज डी यू बाई डी वी, यानी डिफरेंशिएट ऑफ अ फंक्शन विथ रिस्पेक्ट टू अनदर फंक्शन. Have you all understood? तो हर एक क्वेश्चन में जो विथ रिस्पेक्ट टू दिया हुआ है, इसको हमको इसी तरीके से करना है. जल्दी से कंप्लीट करो और मुझे बताओ इफ इट इज डन.
Yeah, I hope it is done now. Now let us try one more problem of this type. Let me do the third one now. Third one, everyone. Write down the question. I'll directly start the solution. Differentiate tan inverse with respect to sec inverse. ऐसा कुछ क्वेश्चन है ना, तो हम स्टार्ट करेंगे. लेट यू इक्वल टू फर्स्ट फंक्शन टैन इनवर्स एक्स अपॉन रूट ऑफ वन माइनस एक्स स्क्वायर. ठीक है, ओके. सो नाउ इसको हमको सॉल्व करना है, तो कैसे करेंगे इसको डिफरेंशिएट? कुछ सब्स्टिट्यूशन लगेगा कि डायरेक्ट करूँ, क्या करूँ बताओ? टैन इनवर्स है तो अंदर अगर हम टैन ला सकते हैं तो हो सकता है. सो कैन वी गेट टैन? यस, करेक्ट. हम टैन कॉट कुछ भी पुट कर सकते हैं, साइन पुट कर सकते हैं, पुट तो कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन आंसर आना चाहिए ना. यस, हाँ, यू हैव टू पुट एक्स इक्वल टू सी. इफ आई पुट साइन थीटा, सो दैट इज द मोस्ट एक्यूरेट वन, बिकॉज एक्स विल बी साइन एंड देन हियर इट विल बी वन माइनस साइन स्क्वायर विच इज कॉस स्क्वायर, रूट ऑफ दैट विल बी कॉस, सो साइन अपॉन कॉस विल बी टैन, इजंट इट? साइन अपॉन कॉस विल बी टैन. If you put cos, then ये cos होगा, ये sin होगा, cos upon sin cot होगा. So now I'll put, हाँ तो cot हो जाएगा, फिर cot को tan करना पड़ेगा 90 माइनस करके, तो उतना क्यों करना है? डायरेक्टली x के जगह हम साइन ही पुट करते हैं, हमको मालूम है, फिर हमको थीटा निकालना पड़ता है. सो थीटा इज साइन इनवर्स ऑफ एक्स, सो देयरफॉर दिस यू फंक्शन विल बिकम टैन इनवर्स एक्स की जगह साइन थीटा अपॉन रूट ऑफ वन माइनस साइन स्क्वायर थीटा. Further solving this, tan inverse हम direct कर सकते हैं, sin ये 1 minus sin square cos square हो गया, so it is sin theta upon cos theta, so it will become tan inverse tan of theta, so it is simply theta then, right? और theta तो हमको मालूम है sin inverse x है, तो मैंने उनको साइन इनवर्स एक्स लिख देना है. एंड नाउ यू कैन डिफरेंशिएट विथ रिस्पेक्ट टू एक्स. सो यू ऑलरेडी नो द डेरिवेटिव ऑफ साइन इनवर्स, सो डी यू बाई डी एक्स इज इक्वल टू वन अपॉन रूट ऑफ वन माइनस एक्स स्क्वायर. दिस इज नंबर वन. ओके, आई होप एवरी वन अंडरस्टूड दिस. नाउ सिमिलरली यू हैव टू टेक वी and try the second part. Come on, chalo, start karo.
यस कम ऑन डू द सेकेंड पार्ट। हाँ तो देखो कितना सिंपल क्वेश्चन है, इससे ज़्यादा डिफिकल्ट डिफरेंशिएशन हम लोग ने किया हुआ है, राइट। सो लेट वी इक्वल टू सेक इनवर्स, तो पहला तो इस सेक इनवर्स को हम कॉस इनवर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, एंड देन यू कैन थिंक ऑफ सब्स्टिट्यूटिंग समथिंग, राइट। सो इट विल बी कॉस इनवर्स 2x² - 1, एंड नाउ आई विल पुट एक्स इक्वल टू, नाउ कॉस लाना है हमको, तो कॉस 2 थीटा के बहुत सारे फॉर्मूले, बट 2cos² θ - 1 होता है ना, सो वी कैन पुट कॉस थीटा हियर, सो एक्स इज कॉस थीटा, सॉरी कॉस थीटा, सो दैट विल गिव यू थीटा इक्वल टू कॉस इनवर्स ऑफ एक्स, सो देन देयरफॉर वी विल बी इक्वल टू कॉस इनवर्स 2cos² θ - 1, सो कॉस इनवर्स कॉस 2 थीटा, ठीक है, फिर ये हो जाएगा 2 थीटा, एंड देन थीटा इज कॉस इनवर्स एक्स, तो 2cos² x इज वी, राइट। And now I can simply differentiate this to get the answer. So, differentiating with respect to x, dv by dx equal to 2. Cos inverse x ka derivative hota hai minus 1 upon root of 1 minus x square. To ye ho jayega minus 2 upon root of 1 minus x square. ये नंबर 2 हो गया, एंड आई थिंक नाउ द लास्ट पार्ट इज वेरी सिंपल, सो नाउ वी नो दैट डी यू बाई डी एक्स डी वी, जो यू ऊपर है उसका ही डी यू बाई डी एक्स हो जाएगा, और यहाँ पर डी वी बाई डी एक्स हो जाएगा, तो डी वी तो हमको यहाँ पर ही दिख रहा है, डी यू बाई डी एक्स क्या आया था, 1 upon root of 1 minus x square, तो root 1 minus x square cancel हो गया, I think few of you have already given me the answer is minus 1 by 2, yes, do you think it is that difficult बच्चों, simple हो रहा है ना ये, हाँ, तो बस logic है कि u को एज्यूम करना है, वी एज्यूम करना है, फिर सब्स्टिट्यूशन से या कभी डायरेक्टली ऐसे भी ये सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। फिर बाकी के क्वेश्चन देखोगे तो ये सब के सब वैसी टाइप के हैं, दिख रहा है सारे क्वेश्चन वैसे ही है, हाँ, तो ये पूरा एक्सरसाइज, अब ये जो क्वेश्चन नंबर 4 है ये भी आप पूरा ट्राई करोगे, ठीक है, एंड आई कंक्लूड दैट दिस चैप्टर एक्सरसाइज इज ओवर हियर, बट स्टिल इफ यू हैव एनी डाउट you can ask me in the next class, okay, so you want to write this part, you can write down this one, ye wala complete kar lo, chalo। Let me know, students, if it is done.
Yes, done. डिफ्रेंसिएशन ऑफ दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन आर वेरी सिंपल. बस आपको यू वी के फॉर्मेट में लिखना है, बस उसमें ही आपको थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा. अदरवाइज सब्स्टिट्यूशन या उसका डिफ्रेंसिएशन कैंसिलेशन इज गोइंग टू बी वेरी सिंपल. ओके, सो दिस इज द सेकेंड लास्ट एक्सरसाइज. ओके, of this chapter. Now only one exercise will be left. Just a minute, students. Students, let me tell you about some, only one part is there which is deleted from the syllabus, which we will not be doing currently. Okay, maybe if some, you know, boards comes out with some GR ki jo deleted hai wo bhi karna hai, so that time we will do. To ye wala jo part hai na, ye 1.5.2 successive differentiation. Nth order derivative, ये जो पार्ट है, this part is deleted. Okay, बाकी सब आएंगे. तो जो अगला एक्सरसाइज है उसमें हम जाते हैं पहले पेज नंबर 56 पे है वो सक्सेसिव डिफरेंशिएशन, दैट पार्ट इज डिलीटेड. तो 1.5 में ये सब हमको पढ़ना है, क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, ये 3 पूरा पढ़ना है. बट फोर्थ जो है ना वो देखो nth derivative है, दिख रहा है? Nth derivative मतलब successive differentiation होता है. तो बस question number 4 हम नहीं करेंगे इसके अंदर, ठीक है? 1, 2, और 3 हम करेंगे. Fourth वाला जो question है वो deleted हो जाएगा, क्योंकि वो concept है deleted बोला है, right? So I think maybe in the one more lecture or maybe two lecture we should wind up this long going differentiation chapter. Okay. So that's all then. 1.4 you all complete, and next time if you have any doubt we will discuss that. Otherwise we will start with 1.5. Okay, students, fine then. Thank you very much, take care, bye bye.